हेलो फ्रेंड्स, आज़ाद लाइफस्टाइल चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों। उम्मीद है आप सभी लोग ठीक होंगे दोस्तों। और जैसे कि आज हम एक खास विषय में बात करने वाले हैं जो कि एक गंभीर विषय है केवल एंड्रॉयड फ़ोन यूज़र्स के लिए। जी हाँ दोस्तों, जो कि रैम मान लीजिए कि 512 रैम है तो आपका फ़ोन तो हैंग चलेगा ही चलेगा, क्योंकि नॉर्मल एप्लीकेशन आप इंस्टॉल करेंगे, व्हाट्सएप हो गया, एफसी मिनी हो गया। तो इस प्रकार के जो कि कुछ एप्लीकेशन है जो आप इंस्टॉल करेंगे ही करेंगे। और 512 रैम केवल फ़ोन को एक्सेस करने के लिए होता है, वीडियो प्लेयर या फिर मान लीजिए वीडियो प्लेयर, फ़ोटो कैप्चर या फिर कुछ भी एक्सेस करते हैं प्रॉपर नेट चलाने के लिए आपकी ये 512 रैम कैपेबल होता है। लेकिन मान लीजिए आप 1 जीबी रैम, 2 जीबी रैम, 3 जीबी रैम, अब तो 4 जीबी रैम से भी ऊपर आ रहे हैं, बंदे ले रहे हैं, लेकिन वो महंगे पड़ते हैं। लेकिन अगर मिनिमम जो कि मान लीजिए 2 जीबी या 3 जीबी का फ़ोन है आपका, तो आप क्या करते हैं दोस्तों, सोचते हैं कि रैम तो है ही है मेरे पास और स्टोरेज भी मान लीजिए 16 जी 32 जीबी है, तो मैं जो कि इंस्टॉल करता रहता एप्लीकेशन। दोस्तों कभी आपने गेम इंस्टॉल किया, कभी फ़ोटो एडिटिंग का किया, कोई वीडियो एडिटर किया, ये इंस्टॉल करते हैं और फिर आप अनइंस्टॉल कर देते हैं। उसके बाद आप सोचते हैं आपने अनइंस्टॉल कर दिया है तो आपका जो फ्री है, जो अभी घिरी थी जो स्पेस मेरा लिया था एप्लीकेशन ने, वो फ्री हो गया। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है। जब आप उसे जो कि इंस्टॉल कर लेते हैं और इंस्टॉल कर देते हैं तो आपका जो डिस्क स्पेस है वो कुछ ना कुछ घेर लेता है। कुछ कैचेस फाइल उसकी रह जाती हैं, जो फ़ोल्डर्स होते हैं उसमें कुछ कैचेस फाइल रह जाती है, टेम्प फाइल्स रह जाती हैं जो कि इंस्टॉल नहीं हो पाती, वो उसमें ही पड़ा रहता है। तो दोस्तों जब आपका उसमें पड़ा रहता है तो जो आपका कुछ रैम का स्पेस होता है वो आपका यूज़ करता है, प्लस आपका जो डिस्क स्पेस होता है वो यूज़ करता है। तो जब आपका रैम और डिस्क स्पेस यूज़ करते हैं तो आपके फ़ोन का बैटरी बैकअप अपने आप ख़राब होता जाएगा, धीरे धीरे बैटरी बैकअप ख़राब हो जाएगा। तो लेकिन अगर आप चाहते हैं कि रैम कैसे फ्री करी जाए, तो दोस्तों इसी के विषय में आगे मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। दोस्तों अगर आप एंड्रॉयड यूज़र हैं तो बिल्कुल इस वीडियो को जो कि स्किप मत करिएगा, क्योंकि आपके काम आएगा। आपका जो हैंगिंग की प्रॉब्लम आ रही है तो वो दूर हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, चलिए आज़ाद लाइफ चैनल की इस वीडियो को अगर आप पहली बार देख रहे हैं दोस्तों, तो आज़ाद लाइफस्टाइल चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे अभी, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल दबा देंगे, जो कि इस प्रकार की वीडियोस लाता रहता है जो कि आपके लिए हेल्पफुल्स होंगी। चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। जैसे कि दोस्तों हमें चाहिए क्या होगा, इसके लिए 2 एप्लीकेशन चाहिए होंगे। जैसे जो मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा अपने एक्सपीरियंस से दोस्तों, कि आप प्ले स्टोर में बथेरे क्लीनिंग ऐप मिलेंगे, क्लीनर मिलेंगे, जो कि जंक फाइल क्लीन करते हैं, टेम्प फाइल क्लीन करते हैं। मेरे को नहीं लगता सर बिल्कुल भी सही है वो कहीं से भी। कुछ तो है एडवर्टाइजमेंट के लिए जो एप्लीकेशन जब से बनने लगी हैं तब से, तो मैं ऐसा लगता है कि 100% में से केवल 20% ही एप्लीकेशन सही होने लगी हैं, कि 80% केवल एडवर्टाइजमेंट के लिए, एड्स के लिए एप्लीकेशन बनाए जा रहे हैं। तो चलिए कोई दोस्तों इसे छोड़ते हैं हम इस मैटर को। यहाँ पे 2 एप्लीकेशन चाहिए होगा जो कि एसडीनेट और डिस्क यूजेज। आप इसे इंस्टॉल कर लेंगे, प्ले स्टोर में ही मिल जाएगा, कहीं आपको नहीं जाना। अदरवाइज़ आपने क्या करना है, चलिए हम आगे का प्रोसेस बढ़ाते हैं। फर्स्ट स्टेप जो कि आपका जो कि यहाँ पे डिस्क यूजेज का जो जो कि एप्लीकेशन है, इसे ओपन कर लीजिए दोस्तों। यहाँ पे स्टोरेज कार्ड व्यूज़ के दे रहा है, तो अब ये स्कैन कर लेगा आपका जो कि कितना फाइल्स हैं आपके मेमोरी कार्ड में, कितने एप्लीकेशन इंस्टॉल करे या कितना स्टोरेज आपका घिरा हुआ है या कितना फ्री है। तो जैसे कि दोस्तों ये अभी आपका शो कर रहा है कि आपका मेमोरी कार्ड कितना फ्री है, कितना स्पेस जो कि आपका बिजी है अभी यहाँ पे, टेम्प फाइल्स कितनी हैं या जंक फाइल कितनी है, ये सभी शो कर रहा है यहाँ पे दोस्तों। जो कि इतने सारे फ़ोल्डर्स हैं, अदरवाइज़ में यहाँ पे कैच फाइल्स में मिल जाएंगी। जैसे कि दोस्तों आप देख पा रहे हो कैच फाइल्स हैं, ये कैच फाइल्स जो आपके फ़ोन को स्लो करती हैं। तो इस प्रकार की जो टेम्प फाइल्स भी इसमें क्रिएट हो जाती है, जैसे कि रिसाइकल की। तो इस प्रकार की जो टेम्प फाइल्स आपकी क्रिएट हो जाती है, यही हमने डिलीट करनी है। तो बट इतनी आसानी से तो आप नहीं डिलीट कर सकते। तो जैसे कि दोस्तों यहाँ से आप ज़ूमिंग करके बकायदे देख सकते हैं कि कहाँ पे कितना स्पेस मेरा घिरा हुआ है। अदरवाइज़ में यहाँ से, चूँकि हमने स्पेस देख लिया,
और मेरी जो कि स्टोरेज अभी फ्री स्पेस 5 GB, जो कि 870 MB के करीब मेरी अभी खाली है, स्पेस मतलब फ्री है SD कार्ड का। चलिए यहाँ पे इस एप्लीकेशन से बाहर आ जाते हैं। अब हमने जो दूसरा एप्लीकेशन हमने इंस्टॉल कर रखा है यहाँ पे, SD मेड। दोस्तों आपने इसे ओपन कर लेना है। SD मेड में यहाँ पे आ गए हम। आपने पहले करना क्या होगा, इसे स्कैन करना होगा दोस्तों, कि जो भी नेक्स्ट, ग्रांट एक्सेस, अलाउ। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे परमिशन देने के बाद में ये स्कैन करेगा सभी फाइल्स, सिस्टम की, ऐप की और इसका जो डेटाबेस है। जो कि बताना चाहूँगा दोस्तों, काफ़ी सारे फीचर्स हैं इस एप्लीकेशन में। चलिए पहले इसे टोटल स्कैन हो जाने देते हैं, उसके बाद हमने क्या करना है नेक्स्ट स्टेप वो देखते हैं दोस्तों। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे इसने स्कैन कर लिया है सभी फाइल्स को। यहाँ पे अब हम चेक कर लेते हैं सिस्टम क्लीनर फाइल्स जो होगी दोस्तों। जैसे कि अभी सिस्टम क्लीनर जो कि यहाँ पे हमने स्कैन किया है और ये टोटल स्कैन करेगा। यहाँ पे दोस्तों ये दिखा दे रहा है कि आपका कितना स्पेस घिरा हुआ है, कितनी बेकार फाइल है। जैसे कि यहाँ पे टेम्प्रेरी फाइल्स है 61 MB की, जो सबसे बेकार है, इन्हें कोई ज़रूरत ही नहीं है। क्योंकि अभी गैलरी थंबनेल्स जो कि टेम्प्रेरी पड़ी हुई है वो भी बेकार हैं। एडवर्टाइजमेंट फाइल्स पड़ी हुई है 12 MB की, जो बीच बीच में एडवर्टाइज आती है, एड्स आते हैं, उसकी टेम्प्रेरी फाइल्स पड़ी हुई हैं। क्योंकि दोस्तों ये सारी बेकार में पड़ी हुई हैं, जो कि आपके फ़ोन को हैंग करती है। हमने क्या करना है, जो कि ये टेम्प फाइल्स जो जो भी हैं, कैच फाइल्स हैं, इन्हें क्या करना है, डिलीट कर देना है। यहाँ पर डिलीट कर दिया। 4 आइटम्स जो कि यहाँ पे डिलीट हो रहे हैं, क्योंकि दोस्तों बड़ा बढ़िया एप्लीकेशन, मैंने खुद इसे रियलाइज़ किया और मैंने यूज़ किया है। तो आप इसे इस्तेमाल करेंगे, उसके बाद ही आप जो कि इस एप्लीकेशन का मज़ा देखेंगे और इसका बेनिफिट देखेंगे। चलिए दोस्तों यहाँ पे क्या हुआ, इसने आपको क्लीन करके दे दिया, 116 MB आपकी फ्री हो गई। तो आप इस प्रकार से इसे आगे यूज़ करेंगे। अदरवाइज़ मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा, काफ़ी सारे ऑप्शन देता है। जैसे कि यहाँ पे डुप्लीकेट फाइल्स, जैसे कि दोस्तों यहाँ पे मैं स्कैन करता हूँ तो मेरे फ़ोन में कितनी डुप्लीकेट्स फाइल है ये नहीं पता मुझे, लेकिन बहुत सारी पड़ी होती हैं। ये आपको भी नहीं बताऊंगे आपके फ़ोन में कितनी डुप्लीकेट्स फाइल हैं। तो यही आपका एनालाइज करवा देगा, जो कि मीन्स आपको दिखा देगा कितने आपके फ़ोन में डबल फाइल पड़ी हुई हैं दोस्तों। तो जैसे कि यहाँ पे अभी ये 50% आपका स्कैन कर लिया है इसने। इसे 100% हो जाता है तो मैं आपको दिखाता हूँ। काफ़ी सारी फाइल्स होती हैं जो डबल पड़ी होती हैं, इसी के कारण स्टोरेज ज़्यादा हमारा गिर जाता है, स्पेस जो कि फुल हो जाता है, जिसके कारण आपको हैंगिंग की प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ती है दोस्तों। तो जैसे कि यहाँ पे आपका ये 100% हो गया, यहाँ पे आपको ये डुप्लीकेट फाइल्स दिखा रहे हैं। जैसे कि दोस्तों देखिए, डबल फाइल व्हाट्सएप पे मैं दो ग्रुप है, दोनों पे वीडियोस आती है तो कॉपी हो जाती हैं, तो सेम हो जाती हैं। तो ये जो कि स्टोरेज फालतू का है, जो कि मेरे फ़ोन को केवल हैंग करने में ही मदद करेंगी दोस्तों। अदरवाइज़ आप इसे क्लीन करेंगे तो ये पेड होगा। तो जैसे कि यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे डिलीट का इसका आ रहा है, क्लीनिंग का, बट ये क्या है, पेड है, बाय करने के लिए बोला। लेकिन दोस्तों आप घबराएं ना, इसके लिए आप प्ले स्टोर में जाके एक एप्लीकेशन है डुप्लीकेट फाइल्स रिमूवर, आप वो इंस्टॉल कर लेंगे और आपका फ्री ऑफ कॉस्ट जो डुप्लीकेट फाइल है आप रिमूव कर सकते हैं दोस्तों। इस चीज़ के लिए निश्चिंत रहें। और अगर आपको इस वीडियो से, आज़ाद लाइफ चैनल के इस वीडियो से आप कुछ सीखे हैं, तो आप इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। और आपसे रिक्वेस्ट भी है दोस्तों, आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा हमारे चैनल को और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिएगा, जो कि इस प्रकार के हेल्पफुल वीडियो लाता हूँ, जो कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल्स होंगी। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं आज़ाद के साथ, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।